लॉकडाउन की वजह से बड़े बड़े ब्लड डोनेशन कैंप को मुलतवी करना पड़ रहा है। कैंप कम होने की वजह से ज़िला ब्लड बैंक में खून की किल्लत हो रही है और इस कमी को पूरा करने का जिम्मा कुछ सामाजिक सियासी तंजीमों और लोगों ने उठा लिया है। समाज सेवी राकेश केडिया ने एक बार फिर से अपनी शादी की सालगिरह के मौके पे रक्तदान शिविर लगाया और अपनी धर्मपत्नी के साथ रक्तदान किया। इस संकट की घड़ी में ब्लड कैंप लगाकर और खून देकर अपनी सालगिरह को उन्होंने यादगार बनाया। आज क्या हो रहा है? आज आ रही थी नर्सिंग होम में। हाँ, हम लोग अपने हस्बैंड वाइफ के विलेज नर्सिंग में एक ब्लड डोनेशन कैंप कर रहे हैं, मगर ये इस बहुत ही इनिशियल पीरियड में हम लोग कर रहे हैं जहाँ कोरोना वायरस का बहुत ज़्यादा प्रकोप है, मगर ये ब्लड कैंप करना बहुत ज़रूरी था। जो कोरोना वायरस के अलावा भी जो मरीज हैं उनको ब्लड की कमी नहीं हो, उसके लिए हम लोग ये स्टेप लिए हैं। और ये मैं चाहूँगा कि अदर नर्सिंग होम और हॉस्पिटल इस तरह का स्टेप लेके ब्लड कैंप करें, जिससे अदर्स जो पेशेंट है, जो बीमार पेशेंट है, उसको उन्हें तकलीफ नहीं हो ब्लड की। कितने यूनिट का टारगेट है और अभी तक कितना? हम लोग का 20 से 30 यूनिट का टारगेट है। आपका नाम? मेरा नाम राकेश कुमार। बुधवार को नेमतपुर मर्चेंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तरफ से नेमतपुर बाजार इलाके में पुलिस और पत्रकारों को मास्क और सैनिटाइजर देकर सम्मानित किया गया। उपस्थित सभी ने तालियां बजाकर कोरोना संक्रमण काल में पुलिस और मीडिया कर्मियों के कार्य को सलामी दी। लेट देवेंद्रनाथ मुखर्जी की याद में और इस संकट की घड़ी में रक्त की संकट को दूर करने के मकसद से ऑल इंडिया ह्यूमन राइट्स काउंसिल ने अपना दूसरा नैनो ब्लड डोनेशन कैंप का आयोजन किया। सबसे बड़ा जिस प्रथमे जाना है जे आज এত বড় মহামারী কোভিড-19 করোনা ভাইরাস, এই মহামারীতে আমাদের ব্লাড ব্যাংকে ধীরে ধীরে আমাদের প্রচুর ব্লাডের ঘাটতি পড়ছে। আমাদের থ্যালাসেমিয়া পেশেন্ট যারা ব্লাডের দরকার তাদের প্রচুর ব্লাডের ঘাটতি পড়ছে। সেই জিনিসটাকে চিন্তা ভাবনা করে আজ অল ইন্ডিয়া হিউম্যান রাইটস আর আমাদের জীবন সুরক্ষাকে সঙ্গে নিয়ে আজ আমরা একটা নতুন চিন্তা ভাবনা করে নিজের ঘরেই আমি আজ একটা ব্লাড ডোনেশন ক্যাম্পের আয়োজন করলাম। আর সব থেকে যেটা বড় জিনিস বলা চলে, আমার দাদার স্মৃতি, আমার দাদা মারা গেছে আজ থেকে 2 বছর আগে, সেই দাদার স্মৃতি স্মরণে রেখো
জীবন সুরক্ষা সমস্ত সবাইকে পেয়েছি এই কোভিড নাইনটিনে আমাদের দরকার এই ব্লাড এর প্রচুর ঘাটতি আমাদের তাই আজ এই ব্লাড ব্যাংকের আমরা আয়োজন করেছি আমার নিজের বাড়িতে लॉकडाउन के दौरान ज़रूरतमंदों की मदद को सामने आए आदिवासी नौजवान जीतपुर उत्तरामपुर इलाके में इन लोगों ने राशन किट बांटा। उपन मरांडी मनोरंजन मरांडी अरुण मुर्मू जीतपुर ग्राम पंचायत प्रधान तापस चौधरी नायब प्रधान वंदना मंडल भोला सिंह व दीगर इस मौके पर खास तौर से मौजूद थे। আর আমাদের বিশিষ্ট বিধানদার উদ্যোগে আমরা আগে এই ক্লাবকে 2 লক্ষ টাকা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী পাওয়া হয়েছিল এবং আমরা চাই যে এই ক্লাবটা এই গাওতা ক্লাবের যেরকম সমাজমূলক কাজ তারা আগে দৃষ্টান্ত হয়ে থাকুক এই এলাকায় রামপুরে রামপুরে যত গরিব মানুষ আছে আমাদের পঞ্চায়েত এবং বিধায়ক এবং মুকুল পদ্মার নির্দেশ অনুসারে আপনাদের যাদের রেশন কার্ড নেও সেরকম কোনো ব্যক্তিও যদি থাকে তাহলে আমাদের পঞ্চায়েতের কাছে আসবেন আমরা তাদের পাশে আমরা আছি তাদের জন্য আমরা কোনো ব্যবস্থা করব। আর আজকে আমাদের এই পরিবারগুলো রেশনিং ব্যবস্থা থাকা মানে রেশন ব্যবস্থা নিচ্ছে তা সত্ত্বেও আমরা দিচ্ছি এই কারণে কি রেশনিং ব্যবস্থার মধ্যে অনেক মানুষ গরিব মানুষ আছেন যারা হচ্ছেন অনেক পরিবার বড় তার জন্য আমাদের বিধানদা এবং আমাদের মুকুলদার মুকুলের নির্দেশে আমরা গ্রাম পঞ্চায়েতের স্তর থেকে সমস্ত রকমভাবে হেল্প পেয়ে এই গরিব মানুষদের পাশে এখন আছি এই দুর্যোগ টাইমে। এবং আমরা সবসময় বলবো তারা যেন সোশ্যাল ডিস্টেন্সটা মেনটেন করে এবং তারা যেন সুস্থ থাকে স্বাভাবিক থাকে। আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর যে লকডাউন প্রসেস আমাদের আত্মরক্ষা নিজেদের জীবন বাঁচানোর লড়াই এটা এই যুদ্ধে আমরা জিতব আর কিছুদিন এবং আমাদের কাজগুলো আমরা যাতে গরিব মানুষদের কাজগুলো তাড়াতাড়ি চালু করে দিতে পারি সেটা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী আমাদের প্রয়াস করে যাচ্ছে এবং আগামী দিন আপনারা সব রকমভাবে যেরকমভাবে পরিস্থিতি হবে আমি আছি পঞ্চায়েতগতভাবে ভোলাদা আছে মুকুল উপাধ্যায় আছে বিধানদা আছে সবসময় আপনাদের পাশে আছে এবং গাওতা ক্লাবের সমস্ত সদস্য এবং আমাদের যারা উপস্থিত আছেন গুরুজন সবাইকে ধন্যবাদ এত সুন্দর একটা কাজ করার জন্য। এবং MIC अभिजीत घटक ने वार्ड नंबर 50 के आसनसोल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के सफाई कर्मचारियों को सम्मानित किया और साथ ही साथ राशन किट भी वितरण किया। আপনাদের কর্মসূচি কি রয়েছে আজকে? আমাদের কর্মসূচি হচ্ছে আমাদের 50 নম্বর ওয়ার্ডে যারা যারা সাফাই কর্মী রয়েছেন এই সাফাই কর্মীদের আমরা সংবর্ধনা দিচ্ছি এবং ক্লাবের হাতে কিছু সামগ্রী আমরা তুলে দিচ্ছি খাদ্য সামগ্রী থেকে শুরু করে অন্যান্য যে বস্ত্র টস্ত্র এই সব কিছুই দিচ্ছি তাদের। এই কারণেই যে আমরা দেখলাম যে করোনার বিরুদ্ধে লড়াই করতে যারা প্রথম সামনে এসে লড়াই করছেন করোনার বিরুদ্ধে তাদের মধ্যে ডাক্তার থেকে শুরু করে স্বাস্থ্যকর্মী এবং অন্যান্য যারা অ্যাম্বুলেন্স চালক থেকে শুরু করে পুলিশ যারা করছে তাদের সাথে সাথে আসানসোল কর্পোরেশনের এলাকায় যারা পরিষ্কার রাখার প্রচেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছে যারা নিয়মিত সাফাই কাজ করে যাচ্ছে এইসব কর্মীদেরকেও আমরা সংবর্ধনা দিচ্ছি কারণ এরা যদি কাজ না করতো তাহলে কিন্তু এলাকায় অনেক সমস্যা হতো বিশেষ করে সাফ সাফাই রাখার ক্ষেত্রে অনেক অসুবিধা হয়ে যেত। স্যানিটাইজ করা হচ্ছে ওয়ার্ডগুলোকে সেই ওয়ার্ড স্যানিটাইজেশনেও এরা তাদের হাত বাড়িয়ে দিচ্ছে। তাই আমরা মনে করছি যে এই মানুষদেরকে কিন্তু তারা পেছনের দিকেই থেকে যায় কখনও তাদেরকে আমরা সেই সম্মানটা জানাতে পারি না যে সম্মানটা তাদের জানানো উচিত। তাই আমরা আজকে তাদেরকে সংবর্ধনা জানিয়ে তাদের যে কাজ তাদের যে করোনার বিরুদ্ধে লড়াই করার যে মানুষের সাথে সহযোগিতা সেইটা युवा उड़ान की ओर से जरूरतमंदों को राशन सेवा दिया गया 200 लोगों तक अब तक खाद्य सामग्री वितरण किया गया है। जैसे कि पूरे देश भर में अभी लॉकडाउन चल रहा है और जो गरीब जरूरतमंद लोग हैं उनके लिए युवा उड़ान संस्था जैसे कि हमेशा सामाजिक कार्य करती आई है और इस संकट के समय में भी युवा उड़ान जो है जरूरतमंद लोगों को राशन की सेवा देने का काम कर रही है और आज भी रानीगंज नगर में
ये राशन सेवा देने का काम चल रहा है। आज क्या क्या दिए हैं? आज जो है आलू चावल दाल ये हम लोग जो है राशन सेवा दे रहे हैं। कितने लोगों को अब तक बांटे हैं? लॉकडाउन के समय से लगभग करीबन 200 लोगों को जो है युवा उड़ान के तरफ से राशन सेवा दी जा चुकी है। और बीच बीच में हमारे जो कार्यकर्ता हैं, हमारे रानीगंज के अध्यक्ष हैं पंकज केसरी जी, इनके नेतृत्व में ये काम चल रहा है। INTTUC ट्रांसपोर्ट यूनियन की ओर से बनपुर बस स्टैंड में 100 जरूरतमंदों को राशन वितरण किया गया। इस अवसर पर मोहम्मद समीर, प्रेम चौहान खास तौर से मौजूद थे। आप उस साइड से जी झूले में डाल देना उसका झूला में। DM के निर्देश पर कुल्टी केंदुआ बाजार में 65 नंबर वार्ड के काउंसिलर अख्तर हुसैन ने लोगों, सब्जी और फल विक्रेता को सोशल डिस्टेंस पालन करने को कहा। साथ ही साथ सब्जी और फल की कीमत बाजार में ठीक ठाक है कि नहीं, इसका भी जायजा लिया। अख्तर हुसैन, काउंसिलर आसनसोल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। इससे पहले भी मैं जुमा के दिन यहाँ पे आया था केंदुआ बाजार मार्केट में, यहाँ पे कोई गैदरिंग नहीं है और आज भी आया हूँ। उसी तरह से जिस तरह से दुकान हम लगाए थे उसी तरह से आज भी है। आज जो है यहाँ पे जो DM ऑफिस से रिपोर्ट आया था, रिपोर्ट आने की वजह से हम लोग यहाँ पे सैनिटाइजेशन जो है आदमी के हाथ में जो है हम लोग दे रहे हैं सैनिटाइजेशन। और उसके बाद जो है अंदर धूप रहा, आउट होने के बाद भी यहाँ से बाहर निकलने के बाद भी वहाँ पर बैठा हुआ आदमी उन लोगों को जो है हाथ में जो है सैनिटाइजेशन दिया जा रहा है। यहाँ पर हम कुछ दुकानदारों से रेट भी पूछेंगे कि आप लोग किस रेट में यानी क्या चीज़ बेच रहे हैं। थोड़ा बोरे अंडा को कैसे बोल रहे बेच रहे हो, कैसे दर्जन? अंडा 60 रुपये दर्जन लीजिए। अंडा 60 रुपये दर्जन, पीस 5 रुपये, 100 पीस 5 रुपये। तो चिकन बिक रहा 200 रुपये किलो गोट मीट। अच्छा, पोल्ट्री चिकन ठीक है। देखिए यहाँ पे जो है आपका पटल है, भिंडी है, कैसे आम है, इसका मरचा है, खीरा है, ये सब है। अच्छा बोलिए तो आप पटल कैसे बेच रहे हैं? पटल 30 रुपये किलो बेच रहे हैं। पटल 30 रुपये किलो बेच रहे हैं। पटल 30 रुपये किलो। अच्छा भिंडी? भिंडी 24 रुपये किलो। 24 रुपये किलो भिंडी बेच रहे हैं। उसके बाद टमाटर 24 रुपये किलो। टमाटर 24 रुपये किलो बेच रहे हैं। आपका नाम क्या है? असगर अली। असगर अली। रमज़ान को मद्देनज़र रखते हुए जमुरिया के शिवपुर गांव में तृणमूल कांग्रेस की ओर से इफ्तार किट तकसीम किया गया। ज़िला ऑब्जर्वर कर्नल दीपांशु चौधरी, मेयर जितेंद्र तिवारी,
शेख शानदार, पुण्य शशि राय, साधन राय खास तौर से मौजूद थे। बेशी किछु बोलार नहीं, आमरा आज दो नम्बर वार्डे एसेछि। आमादेर साथे जिलार सभापति, मेयर, पांडवेश्वरेर विधायक, आमार भातृप्रतिम जितेंद्रदा आछेन, पूर्णदा आछेन, पूर्ण शशीजी आछेन, शानदार आछे, एखानकार काउंसिलर आछे, ब्लक प्रेसिडेंट आछे, आमादेर तरुणदा आछे, এবং সর্বোপরি আপনারা সবাই আছেন। আজকে বেশি কথা বলার সময় নেই, কারণ আমরা একটা আপদকালীন সময় দিয়ে আমরা প্রত্যেকে এর মধ্যে দিয়ে যাচ্ছি, একটা ক্রাইসিস সিচুয়েশনের মধ্যে দিয়ে যাচ্ছি। তবু প্রত্যেককে বলি যে এই যে করোনা, এটাকে এত ভয় পাওয়ার কোনো কারণ নেই। যেমন একটা মহামারী এসছে, এটা চলেও যাবে, কিন্তু আমাদের প্রত্যেককে সাবধান অবলম্বন করতে হবে, সাবধানভাবে থাকতে হবে প্রত্যেক মানুষ। আমাদের মাননীয়া বারবার বলছেন, নেত্রী বারবার বলছেন, নেত্রী রাস্তায় নেবে এটার লড়াই করছেন, সবাইকে সুস্থ রাখছেন, হসপিটালের ব্যবস্থা করেছেন, বিভিন্ন ব্যবস্থা করেছেন। এবং আমরা দলীয়ভাবে তৃণমূল কংগ্রেসের তরফ থেকে, যেহেতু রমজান মাস, সবাই এখানে মাইনরিটি কমিউনিটি ম্যাক্সিমাম এই ওয়ার্ডে, ওনারা বেরোতে পারছেন না, দোকান মাঠ বন্ধ, তাই আমাদের সাধ্য মতন খুব অল্প স্বল্পভাবে মানুষকে কিছু জিনিস আমরা প্রত্যেক বাড়িতে এই রমজান মাসে পৌঁছে দেওয়ার চেষ্টা করছি। आसनसोल नगर निगम के तत्वधान में मिशन निर्मल बांग्ला को सफल बनाए। हमारी प्रतिज्ञा हमारा घर। एक बात सभी याद रखे, कचरा जहाँ तहाँ ना फेंके। कौन सा कचरा कहाँ डालना है अच्छी तरह से समझना है। स्वयं जागरूक हो, औरों को भी जागरूक करें। रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकिल प्रक्रिया को अपनाएंगे, सुंदर स्वस्थ आसनसोल बनाएंगे। आसनसोल नगर निगम के ग्रीन और ब्लू बीन का सही इस्तेमाल करें, प्लास्टिक का व्यवहार ना करें और लोगों को भी जागरूक करें। सुंदर परिवेश गढ़े, स्वस्थ रहे। आसनसोल नगर निगम सदैव आपकी सेवा में उपस्थित है। क्लीन आसनसोल, ग्रीन आसनसोल। माही मैरिज हॉल इलाके में अपनी तर्ज का वाहिद मैरिज कम कॉन्फ्रेंस हॉल, खूबसूरत लॉन एरिया, पार्किंग एरिया, एसी रूम्स, मल्टीपर्पज हॉल, 24 आवर पावर बैकअप, 24 आवर ड्रिंकिंग वाटर, चेयर टेबल की सहूलियत मौजूद है। आज ही बुक करें, हमारा पता है आजाद नगर इस्माइल आसनसोल। कॉन्टेक्ट करें 9334098417688221228। फैशन प्लाजा, biggest imitation jewelry and fashion makeup shop in Asansol. All Sri Hari products and guaranteed golden jewelry, imitation jewelry, goggles, wrist watches, purses, dios, bangles, bridal jewelry, gents jewelry, cosmetics, hair and parlor accessories munasib kimaton par uplabdh hai. To der kis baat ki, hamara pata hai Fashion Plaza, 3rd floor, Galaxy Mall, Asansol. आसनसोल जैसे शहर में एक खूबसूरत से आशियाने का ख्वाब कौन नहीं देखता। इस्माइल में 7 डुप्लेक्सेस इमारत खासकर आपकी पसंद का ख्याल रखते हुए तामीर कराई जा रही है, जहां पार्किंग, कुआं, रिजर्वर की सहूलियत मौजूद है। तो आज ही बुकिंग कराएं। हमारा पता है इस्माइल, साउथ रेंज, सोष्टी नगर, नियर ASN प्ले स्कूल।